बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी। एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नए और फ़ायदेमंद कहवा लेके। अमूमन हमारे घरों में ये सवाल अक्सर होता है, कैसे बीमारियों से बचें, कैसे अपने इम्यून सिस्टम को बेहतर करें। इसका इलाज, इसका तदारुक बेहतरीन हमारे अपने ही घरों में मौजूद है, लेकिन बहुत कम हम उन चीज़ों से वाकिफ़ हैं। ज़्यादातर वो चीज़ें हमारी सालन जो भी हम बनाते हैं, कढ़ाई वगैरह, मुख्तलिफ़ किस्म की सब्ज़ियाँ, उनमें इस्तेमाल हो जाता है, लेकिन उसके सही फ़वाइद से हम अभी तक पूरे तरीके से आगाह नहीं हैं। कहवे की जो अज्जा हैं वो अगर देखें तो इसमें थोड़े से चंद टुकड़े अदरक के हैं, बहुत ही सिंपल। 8 से 10 दाने इसमें ब्लैक पेपर, काली मिर्च के हैं। घरों में ही मौजूद दारचीनी गरम मसाले में इस्तेमाल होती है। थोड़ी सी दारचीनी, सिनेमन बार जो है वो इस्तेमाल करते हैं। कुछ लौंग के 8-10 दाने जो हैं वो इसमें इस्तेमाल होंगे, और 5-6 इलायची कार्डिमम इस्तेमाल होगी। ये अदरक इसमें इस्तेमाल होगी, जैसे मैं तकरीबन हर रेसिपी में इस्तेमाल करता हूँ, आप दोस्त जानते ही हैं। अदरक के बहुत सारे फ़वाइद हैं। नज़ला को दूर करता है, हाजमा को बेहतर करता है, एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है, हमारी वॉमिटिंग को दूर करता है। कई सारे इसके फ़ायदे हैं। ब्लड शुगर को भी कम करता है। ब्लैक पेपर है, ब्लैक पेपर का एंटीऑक्सीडेंट इफ़ेक्ट है। कैंसर के ख़िलाफ़ अगर इसको रेगुलर इस्तेमाल की जाए तो कैंसर के ख़िलाफ़ इसके अंदर इंतहाई क़ुव्वत मुदाफ़त वाला ये अंसर है। इसके अलावा ये दारचीनी है, जिसको हम सिनेमन बार भी कहते हैं। ये भी एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है। ये ब्लड शुगर लेवल को बड़ा बेहतरीन अंदाज में कंट्रोल करता है। इसका रेगुलर इस्तेमाल आपकी हार्ट डिजीज़ में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके अलावा ये लौंग है, लौंग के 4-5 दाने जो मैंने आपको बताए थे। लौंग के अगर फ़ायदे को देखें तो ये मैदे के अल्सर को बहुत हद तक कम करता है। ये भी एंटी इन्फ्लेमेटरी है, एंटीऑक्सीडेंट है, और हमारे लीवर के फंक्शंस को बेहतरीन तरीके से दुरुस्त करने की सलाहियत रखता है। इलायची के फ़ायदों को कौन अच्छी तरह नहीं जानता। मुंह से बुरी बदबू ये उससे महफूज रखता है। इसके अलावा मुंह के बैक्टीरिया को ख़त्म करने में, और फूड पॉइजनिंग के ख़िलाफ़, फूड पॉइजनिंग अगर हो जाए तो इसका बेहतरीन ये इस्तेमाल किया जा सकता है। तकरीबन 1 से 1.5 कप सॉसपैन में पानी लेंगे, फ्लेम को ऑन करेंगे, और तमाम चीज़ें इसमें जो हमने खाए हैं अभी इसमें लौंग डाल देंगे, इलायची डाल देंगे, दालचीनी डाल देंगे, इसमें अदरक डाल देंगे, और साथ ही ये काली मिर्च, ब्लैक पेपर ये डाल देंगे। इसको तकरीबन आपने 5 से 7 मिनट तक अच्छी तरह इसको जोश आने देना है। जोश आने के बाद फिर आगे की बात मैं आपको बताता हूँ। तकरीबन 5 से 7 मिनट तक ये बॉयल हो चुका है, अच्छी तरह ये बन चुका है। और छानने की मदद से इस कहवे को अच्छी तरह छान लेंगे। और बहुत सारे फ़वाइद तो हैं, लेकिन फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम बच्चों को ख़ास तौर पर हो जाता है या बड़ों को भी हो जाता है। इसमें ये बहुत हेल्पफुल है। किसी भी वक्त इसको बना के पिएँ, और ये रोज़ाना किसी भी वक्त पिया जा सकता है, और उससे भरपूर फ़ायदे उठाएँ। उम्मीद करता हूँ कि आज की ये हेल्दी टिप्स आपको बहुत पसंद आई होगी। हमारे घरों में ये कॉमन चीज़ें हैं जो घरों के किचन में मौजूद हैं। आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल हेल्दी टिप्स बाय MZ को
सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें दोस्तों के साथ ताकि वो भी फ़ायदा उठा सकें, और लाइक भी करें, कमेंट्स करें। इसी के साथ आज की इस वीडियो का इख्तिताम करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।